हाँ जी, की हाल है सारिਆਂ ਦਾ जी। ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਭਈਆ। ਜੇ ਮੈਂ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਛੱਡਦਾ ਤੇ ਆ ਗੱਡੀ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਆ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਫੜਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸਟੀਅਰਿੰਗ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਸਿੱਧੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਬੂਸ਼ਾਂ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਹੋਗੀ। ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਮਕੈਨਿਕ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਖੋਲੂਗਾ ਮਕੈਨਿਕ ਗੱਡੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾਉਣਾ ਚੈੱਕ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਵੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ। ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸੂਗਾ ਮੈਂ। ओके जी, हाँ देख लो जी, हूँ आप जो खोल रहे हैं इसमें ना जी सस्पेंशन है, इसमें गैप बहुत दी, फिर हूँ आ खोल रहे हैं हूँ इनू, ठीक है। तो आ नीचे तो जिमें बुश वगैरह भी कटे हुए थे, तुम दिखाना एक मिनट, देखो ये बुश है, आ देखो, आ देखो, जिमें आ कटे हुए हैं जी, इस करके फिर हम सारी सस्पेंशन करवा रहे हैं जी आप, ठीक है जी। आ देखो जी माउंटिंग होंगी है, माउंटिंग आ देखो जिम के पिछे नु पिछ गई माउंटिंग दोनों की, इस कारण फिर जेडे आ सीगे और इन्ने उच्चे सीगे, इन्ने उच्चे, ठीक है जी। हुण फिर नवी पा के फिर ओके हो जाएगी जी। बाकी हुण तुहानूं दिखाना मैं अगे, आ देखो जी मैं वो बूशे सामने आ कटे हुए बूशे, आ देखो जी आ बुश कटे हुए, इसी करके फिर हो जाती है जी। चलो ठीक है, ओके जी। हाँ जी, तुम देख सकते सारा खवा लिया जी, तो बुश वगैरह हुण आपां इहदे च नवें पावांगे बुश, ठीक है जी सारे, ठीक है। सारी सस्पेंशन अज करवावांगे जी आपां, ठीक है जी। आ पिछे तो भी टायर खोले ने, ते पिछे तो भी टायर ना थोड़े टेढ़े चलते सीगे, ते टायर खांदी सी एक साइड तो गड्डी, ठीक है जी। ते हुण करवा देंगे जी अपन, ठीक है जी। आ देख लो जी, सारी किट पानी नवी पाई है जी, ठीक है जी। ये शॉकर दे विच भी नवी माउंटिंग सारी पाई है जी, जिहड़ी इहदे नीचे होंदी है, ठीक है जी। इहदे हुण मैं तुहानूं गैप वगैरह चैक कराऊंगा बाद दे विच, क्या सारा फिट हो गया। हाँ देख रहे जी, हुण पिछला टायर भी ठीक कर रहे हैं जी। पिछला टायर जिमें जिमें सीधा होंदा है ना, आ इवें सीगा टायर, आ इवें, ते हुण पिछे पाशना पा के ना हुण सैट कर रहे हैं टायर नूं। ਉਹਦੇ बाद फिर तुहानूं ट्राई दिखाना जी। आदा मुरे तो लग गई सारी सस्पेंशन का जिहड़ा भी करवाना था वो सारा हो गया जी। बाकी फिर हुण चेक करवाना जी तुहानूं मैं, ठीक है जी। हाँ जी, हुण आपां ने ना जी सस्पेंशन वगैरह सी सारा कुछ चेंज करवा दिया, तो हुण मैं तुहानूं खड्डियां दे विच बाड़ के दिखावां जी। मैं सामने खड्डा आ गया, आ देखो जिवें पहला खड़क खड़क करदी सीगी, आ देखो अगे एक होर आ गया, कटाई दे चिप आ के दिखावां तुहानूं एक मिनट जी। आ देखो पहला नहीं बहुत आवाज़ आती सीगी, आ गया एक होर खड्डा जी, ठीक है जी। पहले बहुत आवाज़ आती सीगी, हुण वो आ जानी बंद हो गई, नहीं पहले काफ़ी आवाज़ आती सीगी, जे इधर लंघदे भी सीगे ना काफ़ी आवाज़ आती सीगी जी पहले, इस कारण बई हुण वो सारा ठीक हो गया जी, ठीक है। अगे दिखाऊंगा मैं थाने चेक करवा के। आ गया एक और खड्डा, उधर लंघ गई जी, कोई आवाज़ नहीं हैगी हुण गड्डी दे विच, नहीं पहले बहुत आवाज़ आंदियां सीगियां जी, ठीक है जी। आ देखो जी हुण आराम नाल लंघ गई, तेन गड्डी कोई पता नहीं लग्या भी हाँ भी खड्डा भी है कोई।